अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे 1 मिनट कपकेक माइक्रोवेव में और अंडे के बगैर। चले आए देखते हैं कि माइक्रोवेव में हम इसे कैसे बनाएंगे। खिलाओगी कपकेक? सबसे पहले हम 4 टेबलस्पून मैदा लेंगे। एक टेबलस्पून हम कोको पाउडर का डालेंगे इसके अंदर। आधी चुटकी इसके अंदर हम बेकिंग सोडा डालेंगे। 2 चुटकी इसके अंदर हम बेकिंग पाउडर के डालेंगे। तीन टेबलस्पून हम इसके अंदर चीनी के डालेंगे। ये जो कपकेक्स हैं ये डिफरेंट इस तरह है कि इसके अंदर हम अंडा भी नहीं डालेंगे और ये माइक्रोवेव में बनेंगे 1 मिनट के अंदर। ये बात याद रखें कि इसके अंदर हमने पिसी हुई चीनी डाली है। अब हम इसे जो है वो अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर 3 टेबलस्पून जो है वो मिल्क के डालेंगे। तीन ड्रॉप्स हम इसके अंदर वैनिला एसेंस के डालेंगे। तीन टेबलस्पून हम इसके अंदर मेल्टेड बटर के मक्खन के डालेंगे और इसे अच्छे से हम फिर मिक्स कर लेंगे। फिर हम मिक्सचर को कपकेक मग्स में डाल देंगे और माइक्रोवेव कर लेंगे 1 या 2 मिनट के लिए। लीजिए, मज़ेदार आपके कपकेक्स तैयार हैं। फाइनल टच देने के लिए इसके ऊपर मैंने मेल्टेड चॉकलेट लगाई है और थोड़े से गार्निशिंग की है। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।